अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। तो आज हमारे पास जो NRE का ये यूपीएस है, ये हमारे पास NRE का यूपीएस है। इसमें कुछ फॉल्ट इस तरह का है कि ये जो है बैटरी मोड पे ऑन नहीं हो रहा। जो ही वापटा या ग्रिड हमारी जो है वो बंद होती है, जो ही ग्रिड बंद होगी साथ ही ये यूपीएस जो है वो ऑफ हो जाता है। तो इसमें क्या मसला हो सकता है और किस किस चीज़ का मसला हो सकता है, उसके बारे में आज हम इस यूपीएस को खोल के चेक करेंगे। और सबसे पहले तो इसमें जो फ़ॉल्ट है वो मैं आपको चेक करवा देता हूँ। बैटरी पे ऑन करके इसका फ़ॉल्ट जो है वो आपको चेक करवाते हैं कि क्या फ़ॉल्ट है, और उसके बाद हम इसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। ये हमारे पास एक डेवो की बैटरी है, इस पे इसको ऑन करेंगे तो इसके पॉजिटिव टर्मिनल को पॉजिटिव पे लगा देते हैं और नेगेटिव वाले को नेगेटिव पे लगा देते हैं। और इसके बाद मैं इसको ग्रिड मोड पे भी लगा देता हूँ। तो यहाँ देखें, हमारा यूपीएस जो है वो ग्रिड पे ऑन हो चुका है और मैं इस पे ये चार्जिंग मोड पे भी आ चुका है। अभी ग्रिड पे इसको ऑफ़ करता हूँ तो आप देखिएगा ये साथ ही ऑफ हो जाता है। तो मैं इसको बैटरी पे ऑन करता हूँ तो ये इस पोजीशन पे ऑन होके साथ ही ऑफ हो जाता है। ये चेक करें, ये बैटरी मोड पे ये ऑन नहीं हो रहा और ग्रिड मोड पे ये ऑन हो जाता है। यूपीएस है उसको हम खोलेंगे और उसकी सर्विस करेंगे। ये इसकी कंडीशन से आपको नज़र आ रहा होगा कि बाहर से ये हालत है तो अंदर से इसकी क्या हालत होगी। तो ये इसके फ़ैन की हालत है, बैक साइड से आप चेक कर सकते हैं। ये पोजीशन है फ़ैन की। बॉडी इसकी हमने खोल ली है और ये इसके ऊपर जो है स्विच वाला हिस्सा है और इसकी ये एलईडी लगी हुई है। तो मैं इसको पहले जो है वो इसकी ये हिस्सा खोल के इसको ब्लोअर की मदद से जो है वो सर्विस कर लूँगा। यूपीएस जो है हमारा वो सर्विस हो चुका है। अभी दोबारा हम इसको बैटरी के साथ लगा के चेक करते हैं। बैटरी मोड पे भी वही मसला कर रहा है अभी तक, ये उसी पोजीशन पे है। तो हम अभी इसकी जो ये स्विच है उसको खोलेंगे और स्विच का हमें चेक करना है, क्योंकि यहाँ पे इसकी एलईडी वगैरह भी ऑन नहीं हो रही और इसका स्विच भी बार बार ऑटो ऑफ हो रहा है। तो स्विच वाले से को खोल के हम इसको सर्विस करेंगे, इसको साफ़ करेंगे। हाँ देखिए, इसका ये एलईडी की लाइट है, जो इस पूरी एलईडी के जो फिगर्स हैं इसके अंदर जो लिखा होता है उसको रोशन करती है। तो ये लाइट जो है यहाँ पे ये ऑन नहीं हो रही, और दूसरी ये जो हमारा स्विच है पावर ऑफ वाला, ये काम नहीं कर रहा। तो इस रिपेयर करने की कोशिश करेंगे, अगर रिपेयर हो सका ठीक, नहीं तो फिर इसको रिप्लेस करेंगे। पहले हम जो ये स्विच है इसको रिप्लेस करने से पहले हम इसके अंदर ऑयल डालेंगे। बाद दफ़ा इसमें जो डस्ट आई होती है वो इसके अंदर जम जाती है और ये प्रॉपर तरीके से पुश नहीं हो सकता। तो इसलिए मैंने इसके अंदर जो है वो ऑयल डाल दी है। अभी ऑयल के ज़रिए ये बिल्कुल रवा हो जाएगा और आराम से ये काम करेगा। ये देखें, ये तो अभी इसको मैं ऑन करते हैं और चेक कर लेते हैं इसको।
आप देख सकते हैं कि इसका अभी जो प्रॉपर डिस्प्ले भी आना शुरू हो गया और यूपीएस हमारा जो है वो ऑन हो गया। तो जस्ट आपने ये सिर्फ़ और सिर्फ ये गंदा होने की वजह से ये मसला कर रहा था, तो इसके ये स्विच में भी इसकी जो है वो डस्ट आ चुकी थी। तो इसके अंदर मैंने ये जब लिक्विड डाला है, मशीन वाला आयल है, ये आयल इसलिए डाला है ताकि ये बटन जो हमारा वो स्विचिंग सही कर सके। तो अभी जो हमारा वो डिस्प्ले है वो भी आना शुरू हो गया। तो अब हम इसको ऑफ़ करके बंद करते हैं और उसके बाद पावर ऑन ऑफ दोनों लगा के चेक करते हैं। और हम इसकी जो है पावर केबल भी अटैच कर देंगे। तो मोड पे मैं इसको ऑन कर लेता हूँ। मैं भी इसको बैटरी मोड पे जो है वो ऑन करता हूँ। तो यहाँ देखें तीनों लाइटें ब्लैंक ही हैं, इसका मतलब है जो हमारा डिस्प्ले है ये अंदर डिस्प्ले इसका ज़रा गौर से देखना पड़ता है। अभी पावर मोड पे इसको ऑन करता हूँ। तो ये अभी पावर मोड पे आ गया है, इसकी ग्रीन लाइट जो है वो ब्लिंक करने लग गई है, यूपीएस हमारा जो है वो चार्जिंग करने लग गया। तो अभी बस इसमें यही फॉल्ट था जी, ये सर्विस का मसला था। दूसरा जो इसको दाम था वो इसके मेन स्विच के अंदर आ गया था, जिसकी वजह से ये प्रॉपर जो स्विच ऑन नहीं हो रहा था। आप ऑन करते थे लेकिन ये डिस्प्ले दे के दोबारा वो गायब हो जाता, आपको पकड़ के रखना पड़ता था। तो इसमें बस सिंपल सा काम आपने यही करना है, मशीन वाला ऑयल वगैरह दे के इसको चेक कर लेना है आप, ये बटन जो है आपका ऑन हो जाएगा।